तो सर, सबसे पहले आलो न्यूज़ टुडे में आपका स्वागत है। थैंक यू। तो सर, सबसे पहले आपका नाम जानना चाहेगा। ओके, आई एम रिडोन बागरा एंड आई एम द सेक्रेटरी ऑफ जेसीआई आलो। तो आप लोगों के जेसीआई के बारे में, जितना दर्शक है, जेसीआई के बारे में थोड़ा बता दीजिए उन लोगों को। ओके, जेसीआई इट इज एन एब्रिविएशन ऑफ जूनियर चैम्बर इंटरनेशनल। ओके, सो इट इज ए नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन एज वेल एज ए वर्ल्ड वाइड फेडरेशन ऑफ यंग लीडर्स एंड एंटरप्रेन्योर्स। ओके, सो इट इज नियरली 5 लाख एक्टिव मेंबर्स एंड मोर देन एंड मिलियंस ऑफ एलुमनाई स्प्रेड अक्रॉस मोर देन 115 कंट्रीज। सो वी आर यंग एक्टिव सिटीजन्स ऑल ओवर द वर्ल्ड, लिविंग, कम्युनिकेटिंग, टेकिंग एक्शन एंड क्रिएटिंग इम्पैक्ट टू आवर कम्युनिटी। आवर मिशन इज टू प्रोवाइड लीडरशिप डेवलपमेंट अपॉर्चुनिटीज दैट एम्पावर्स यंग पीपल टू क्रिएट पॉजिटिव चेंज। We develop skills, knowledge and leadership abilities of young citizens who go on to provide sustainable solutions that create a positive impact. So sir, second question. So aap logo ka ye open library concept kya hai? Okay. This open library concept, it was actually initially started in an online platform where all the books were made available. Theek hai, for free. It was actually for free. Okay, you did not have to pay any money for that. And later on what happened ki many people converted it into a physical structure, okay, and then executed this method in their own way as per their convenience. They've executed it. Okay. Third question है, अब थोड़ा अपने open library project के बारे में बता दीजिए। Okay, we have started this open library project this very year with the motto education for all, and this is our first attempt to ease the access to books. So this library will operate with a concept, a book for a book, where if you take a book, you also make sure that you keep one. Okay, so it's basically like a book exchange, and then you can refer also, but so you can exchange your books as well here. So with this concept, our mission is to make books more accessible and to ensure the free flow of knowledge. So as you might all know that what is the rank of Arunachal in recent literacy rate rankings. Okay, so Arunachal is in the second last position. Okay, so there might be something wrong in the flow of education. Okay, there might be a barrier, okay, because of which these things are happening. So we just want to fill those gaps. So we cannot do it completely, but we are just taking an initiative. Okay, so even if we can fill a part of it, then we'll be more than happy. And this open library here at GSS Alo campus is the first step to our project. Okay, and in the forthcoming days, we are planning to take it into different locations as well. Maybe you can say the whole of West Siang. तो सर, आलो की जितने भी जनता है, उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? अच्छा, well, I would like to request the citizens of Alo and West Siang as a whole to kindly support us and make contribution for this noble cause by donating any new or gently used books, okay, so that those who are in need of it can be benefited from it. Also, we are organizing a book donation drive from 2nd of April to 5th of April, and the timings are from 10 a.m. to 4 p.m. Or for pickup, you may contact in numbers as given below, right? And the venue is at Government Higher Secondary School campus, Alo. So let us work together for a better tomorrow. सबसे पहले मेरा नाम जिमी बागरा, मैं जे सी आई का जो है अभी जो जूनियर चैम्बर है उनका अभी एडवाइजर बोर्ड में हूँ आलो यूनिट का। तो एक्चुअली हम लोग यहाँ आपके आलो न्यूज़ टुडे के द्वारा जो माध्यम से पब्लिक को ये बताना चाह रहे हैं कि देखिए अभी यहाँ में हम लोग जे सी आई जूनियर चैम्बर इंटरनेशनल आलो यूनिट जो एक ओपन लाइब्रेरी बना रहा है, जो कि ये स्टूडेंट जो उन लोगों के लिए जो जिसको कुछ ज़रूरत है जो वो पा नहीं सकता है, तो ये ओपन लाइब्रेरी जो है वो सभी के लिए है। जो किसी को अगर यहाँ बैठ के कुछ पढ़ना चाहता है या कुछ लाइक समझ डिक्शनरी देखना चाहता है और या बहुत सारा इंसाइक्लोपीडिया है, फेयरी टेल्स है, बहुत सारा किताबें यहाँ रखेगा। तो मैं चाहता हूँ कि पब्लिक को भी एक अपील है कि ये एक छोटा सा चीज़ ज़रूर है,
लेकिन एक काम बहुत बड़ा है, तो आइए आप लोग भी मिलके इसको हमारा साथ दीजिए, ताकि मतलब कुछ कुछ चीज़ जो है गवर्नमेंट का थ्रू भी हो नहीं पाता है। तो हम लोग अगर खुद वॉलेंटरीली कुछ सोच के छोटा सा चीज़ बना रहा है, तो कल आप लोग हम लोग सब मिलके बनाएगा तो और भी बड़ा अच्छा बनेगा, तो बेहतर आलो बनेगा। तो इसलिए ये है। और सेकेंडली हम लोग यहाँ का सीनियर सिटीजनशिप और पब्लिक लीडर, स्टूडेंट लीडर और जितना भी NGOs है, उन लोगों से भी अपील है कि काइंडली आप लोग भी साथ दीजिए। ये जो बनेगा तो हम लोग का ही प्रॉपर्टी रहेगा, हम लोग ही इसको यूज़ करना है, हम लोग ही इसको हैंडल करना है। और ये है, तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी हाथ बढ़ाए इस चीज़ में। और तीसरा बात ये है कि स्पेशली गालो वेलफेयर सोसाइटी, आलो यूनिट और गालो वेलफेयर सोसाइटी में उनका जनरल बॉडी अक्रम सिंह को अपील डांगना है ना, लाइब्रेरी अपेल लाइब्रेरी अजिला हिन मुनू अजीब काम अब नुनू एनकारी अजीब बोलो आल दो, कारण होगो इजा नुनू मुनू का तार्थ लैंग्वेज गालो लैंग्वेज मुनू तादु इजा स्कूल लो इन पढ़ाए दो तादु एम नुनू कितम सिन किताब को कायम सिन गालो लिपि को कायम सिन मतलब लैंग्वेज ताकि होगा कायम सिन मुना सिन होगो जीरो बका ऑक्सीजन ले दूब ये ऑक्सीजन ओमेगा दम सिन डायरेक्ट पादाना काम एल पे एम नुनू होगो ल बोलो ऑक्सीजन गुण रिका पका तैल पे ओमेगा द दरकार मायल पे ओके सीनियर सिटीजन का दम ओके पब्लिक लीडर यूथ लीडर का दम से मैं दाना स्टूडेंट लीडर का दम से मैं दाना नुनू आके रखना किताब को डोनेट ला पे मुझे हम सिन गुनू कॉन्टैक्ट नंबर हम गुनू का प्रेसिडेंट सेक्रेटरी ओमेगा का नंबर हम सिन जेल पे एम किताब नुनु डोनेशन लोक हुनु होगा हिम से अलिब उन रानियल पे मुदना एम हिम देन चीज थैंक यू जिदाना जैसे आलो यूनिट का दम हेक त नुनु के सोशल कॉज सोशल कम अलिब हे अजीम खास कामा हिम काफला देन गुनु यारु यारु बे आतात न काम एल एल पे मनु से गुनु एनकरेज जरूर बे काफला पब्लिक ऑफिस को ना थैंक यू। तो मैम सबसे पहले आलो न्यूज़ टुडे में आपका स्वागत है। थैंक यू। मैं सबसे पहले आपका नाम जानना चाहेगा। मेरा नाम है पापी सिराम, मैं गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल आलो में वाइस प्रिंसिपल के पद पर हूँ। और आलो टुडे न्यूज़ के व्यूवर्स को मैं ये बताना चाहती हूँ कि हमारे स्कूल के पास गेट के बाहर एक ओपन लाइब्रेरी, ये JCI जो NGO वॉलेंटियर्स हैं वो लोग शुरू बना रहे एक, और ये ओपन लाइब्रेरी का कंसेप्ट जो है आजकल बाकी डिस्ट्रिक्ट में भी बहुत देखने को मिल रहा है। ये एक बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है, क्योंकि स्कूल्स में लाइब्रेरी है लेकिन उसका एक समय होता है, समय से बंद भी हो जाता है, और जब ये ओपन लाइब्रेरी रहेगा यहाँ तो बच्चा जो है एनी टाइम वो यहाँ आके बैठ के पढ़ सकता है। और आजकल जैसे बहुत सारा बच्चा ऐसे जिन्होंने कभी लाइब्रेरी नहीं देखा है तो ओपन लाइब्रेरी से स्टार्ट कर सकता है वो आके खेलने के बजाय। आजकल बच्चा लोग बहुत खेल कूद में मोबाइल सब में घुसा रहता है, तो थोड़ा उसमें से समय निकाल के यहाँ आके बैठ सकता है। ओपन लाइब्रेरी में एक किताब लेके बैठेगा, ज़रूरी नहीं कि उस किताब को पूरा करे, लेकिन एक चैप्टर पढ़ने के बाद या फिर एक पैराग्राफ पढ़ने के बाद उसमें ये इंटरेस्ट ज़रूर जगेगा कि इसका आगे क्या है। तो इस तरह से डेवलप कर सकता है वो अपना स्टडी हैबिट को, किताब की तरफ अपना ध्यान जो है उसको लगा सकता है। और इसका कंसेप्ट ये है कि ये लोग एक बुक डोनेशन का ड्राइव शुरू कर रहे हैं, तो मैं भी सब व्यूअर्स से अपील करती हूँ कि आप लोगों के पास ऐसा कोई किताब है, किताब तो कोई भी बेकार नहीं होता है, फिर भी ऐसा कोई किताब है जिसको आपने पढ़ लिया है और आप ये चाहते हैं कि इसको सबको पढ़ना चाहिए, तो ऐसे बुक्स आप यहाँ डोनेट कर सकते हैं बच्चों के लिए, क्योंकि यहाँ बुक होगा, सब तरह का बुक होगा, तो वो बुक ही बच्चों को अट्रैक्ट करेगा यहाँ आने के लिए। तो ये बहुत एक अच्छा कंसेप्ट है और स्कूल के लिए भी अच्छा है। हमारा स्कूल का स्टूडेंट्स जो है वो यहाँ थोड़ा छुट्टियों में स्कूल आवर के बाद और हॉलीडेज़ में संडे के समय वो आके यहाँ बैठ सकता है, थोड़ा सा पढ़ने का हैबिट डेवलप कर सकता है। थैंक यू।